झुट्टा है झुट्टा। तो गाइस आपका स्वागत है भाई अपने एक और न्यू व्लॉग में। तो भाई आज ये वैगनार वाले कुछ यार ज्यादा ही बोल रहे हैं। इन्हों कह रहे तेरी बरे जाना जान दे मैं कहा भाई चल तू अपना वहम भी दूर कर ले। i10 तो हार सके पर वैगनार तो यार इतनी गिरी उड़ी गाड़ी थोड़ी ना है, इसमें तुम्हारी बेइज्जती हो जाएगी अगर ये हार गई तो। हाँ हाँ बजा के दिखाई भाई ठावने पे इन्हों ये बोल झुट्टा है झुट्टा। यो झोटा है भाई, यो झोटा है तो फिर यो की है कुतिया कुतिया ब्रो। बस रहने दे थोड़ा सच्चाई बताऊंगा नहीं बालक से हैं, तू रो वापस से देख लिए से। अरे बता दी जब यार लोकेश देखता हूँ ना। हाँ भाई लोकेश देख लिया आज यूं लगा ले कि इज्जत तू लगा दी तेरी गाड़ी के ऊपर। देख ले तेरी इज्जत न बचवाओगे अगर ना बचवाओ। अरे इतना मटर है कट्टा पट्टा मन्ना तारे वे सकते तू पागल जगे यार हारेगी थोड़ी ना, हारेगी या हारेगी थोड़ी ना भाई। वैगनार तेरी पर हारेगी के हैं? ठीक है तू बैक के मार भाई। भाई तेरी चला वो कौन सा और तू बैठेगा तो भाई वैगनार की और ब्रेजा की रेस है ना ब्रेजा मट्टे की है भाई। ये बरा मान भी जा तू मत बैठे पीछे बैठ लूं रियल में ना हाँ भाई उसने लगा लिया पेट्रोल में यार होगी सीएनजी में। सही है नृत्य के हैं उसने पेट्रोल में रिया सीएनजी में सीएनजी में रखेगा। कितनी बड़ी गाड़ी ले रहे थे मीटर लग रहा था ना। मन तो ना लग रहा मना तो ना लग रहा। मैंने घूमने बैठा ले फिर भी ना बैठा। तो एक काम कर तू इसने भी लगा पेट्रोल मार मैं ही नहीं पेट्रोल में लगाऊंगा। पेट्रोल में लगा पेट्रोल है ना लगा दी ने यार पेट्रोल है ना पेट्रोल है ना रुक जा पेट्रोल में लगा दी। एक मिनट रुक तो जा तू पेट्रोल है लू देख लू पेट्रोल मत लगा दिया उन्होंने एकदम पेट्रोल तो है ना लगा मत दिया पेट्रोल में सही में बस भाई पार्ट देगी इंजन लेकर के स्टार्ट ही ना चलो बैठा के बैठेगा। हाँ लेकर के बात लेगा सही में कोई ना इंजन बचा देंगे इसका। अरे जब पेट्रोल है ना तो क्यों बेखा मैंने कहा पेट्रोल ओए पेट्रोल में बचा लिए फर्स्ट जो आओगी प्रशांत वाली गाड़ी ने पहुंचा दो कित करेगा हैं खत्म भाई उते ट्रक था पहला धक्का मारूंगा ये पीछे से ट्रक था पहला करेंगे मैं धक्का ही मारूंगा ये पीछे थोड़ा। ना याद ना जीते या जीत गई ना याद जीते ओए फिर उरा तो जो बर्न करेंगे हम फिर उरा की कौन बना होगा यहाँ मैं खड़ा और उत बीच में यो खड़ा हो जाएगा अवन। इस भाई ने भेज देना फिर उत फोन है इस दौरे ऋतिक है कौन सा है यो रन 13-14 ले रहा। हाँ तो इस भाई ने ले जा भाई आगे वो ट्रक है ना उससे पहले खड़ा हो जाइए ठीक है ठीक है। वैगनार वर्सेस ब्रेजा हट जा भाई हट जा तू हैं 1 2 3 पलटा मन्ना तू बात ना की ना पलटे बात ना पलटे बस भाई निकल गई भाई आगे पर पूरी टक्कर दे बात है भाई भाई टक्कर के हल्की ना है गाड़ी
अरे फिर सह के नू तो देख ले। हारी तो कौन है? अरे सह तो बड़ी गाड़ी तो समझ। रुक जाओ, पोलो ने लेके आवे, पोलो क्या लोर बजावा है वे कौन सी ना इसने। उने हाँ या ना बजावा, या ना बजा ली। पोलो की व्यस्त सी करेगी या ये तो थोड़ी क्या करती है लाइन में लगा। दो हाँ दो आगी तो इसकी वैगनर वैगन है तो इसकी बरत जगी। अरे ना मैं गया मैंने कर दे लिया। तो ये भी ले आया, ये तो हार गई। चल भाई उल्टी घुमा दू, नारकेल उल्टी घुमा दू। और पोलो रिश्ते और दे। मैं चलाऊंगा इनके। तेरे तना चल रहा सुने गति का या तो इन पूरी बैठ गई या झटका ना ले। जब कति हो जाए ना गियर मांगेगी जब डालना चाहिए है ना। ले